हेलो गाइस, हम आपको दिखाने जा रहे हैं एयर कंप्रेसर पे चलने वाला एक रोबोटिक हैंड जो किसी वस्तु को एक जगह से उठाकर दूसरी जगह रखने में सक्षम होता है। इसका डेमो देखिए। ये भी 3 घंटे की मेहनत है। इंजीनियरिंग डिप्लोमा का ये प्रोजेक्ट है और ये हमने यूट्यूब से ही देख के बनाया हुआ है। ये टर्न होता है, 3 जगह से फोल्ड है, आप देख सकते हैं। अब इसमें कंप्रेसर ऐड नहीं है, इसलिए मैन्युअली चला के दिखा रहा हूँ। कल इसकी दूसरी वीडियो आएगी, इसमें कंप्रेसर ऐड होगा और ये पूरा ऑपरेट कंप्रेसर से करेगा।